नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम उमेश है। दोस्तों इस वीडियो के अंदर आज मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूं दोस्तों फनी साउंड इफेक्ट किस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। यानी कि फनी साउंड इफेक्ट या कॉमेडी साउंड इफेक्ट एक ही बात होता है, चाहे फनी कहिए चाहे कॉमेडी। मेरी बात को ध्यान समझने का प्रयास करिएगा। इसको किस तरीके से हम लोग डाउनलोड करें, वो भी दोस्तों कॉपीराइट फ्री साउंड इफेक्ट्स। दोस्तों मार्केट के अंदर काफी यूट्यूबर ऐसे हैं जो आपको इसके बारे में वीडियो बनाए होंगे किस तरीके से हम लोग फ्री साउंड इफेक्ट डाउनलोड करा सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो बनाकर यूट्यूब पर डाले होंगे, आप लोग क्या करते हैं उनके यूट्यूब वीडियोस को देखते हैं और वहां से जाकर उस साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर लेते हैं। फिर उसके बाद होता है क्या दोस्तों, आपके यूट्यूब चैनल पर 2-3 दिन के अंदर कॉपीराइट क्लेम आ जाता है, जिसकी वजह से आपकी सारी की सारी अर्निंग उस व्यक्ति पे चली जाती है जिस व्यक्ति का आपने बैकग्राउंड म्यूजिक को यूज किया था। दोस्तों लेकिन दोस्तों इस वीडियो के अंदर जो भी आपको साउंड इफेक्ट बताऊंगा ये सारे के सारे साउंड इफेक्ट फ्री रहेंगे दोस्तों। और दोस्तों आपको कहां से और किस तरीके से आप लोग को डाउनलोड करना है वो सारा का सारा प्रोसेस वीडियो के अंदर बताऊंगा। और दोस्तों उससे भी बड़ी बात ये इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों, जो साउंड इफेक्ट्स मैं आपको बताऊंगा वो मनपसंद आर्टिस्ट का डाउनलोड कर सकते हैं। सपोज करिए यदि आपको चाहिए इस वीडियो के अंदर ग्राउंड टू हेल के साउंड इफेक्ट्स को, तो आप लोग दोस्तों इस वीडियो के अंदर ग्राउंड टू हेल वाले जो अपने वीडियो के अंदर साउंड इफेक्ट यूज करते हैं वो सारे के सारे साउंड इफेक्ट यूज कर सकते हैं। दोस्तों आप भी अपने वीडियो के अंदर बिना कॉपीराइट फ्री के और किसी भी प्रकार का आपके YouTube चैनल पर कोई भी कॉपीराइट क्लेम नहीं आने वाला है। दोस्तों इस साउंड इफेक्ट्स को जैसे ही डाउनलोड करेंगे दोस्तों, यदि आप चाहते हैं अमित बढ़ाना के साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना अपने वीडियो के अंदर, तो भी प्रोसेस आपको बताऊंगा। यानी सारा का सारा प्रोसेस बताऊंगा किस तरीके से ये साउंड इफेक्ट आपको डाउनलोड करना है और कैसे डाउनलोड करना है। तो चलिए दोस्तों, यदि अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब है। तो जल्दी दोस्तों ज्यादा देर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के अंदर YouTube को ओपन कर लेना है। फिर यहाँ पर एक सर्च बार नजर आएगा, इस सर्च बार पे क्लिक करके यहाँ पर आपको सर्च करना है कॉमेडी साउंड इफेक्ट्स। तो चलिए दोस्तों मैं यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ कॉमेडी साउंड इफेक्ट्स। तो दोस्तों मैंने यहाँ पर सर्च कर लिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ बहुत सारे वीडियो आपको नजर आ रही होंगे दोस्तों कॉमेडी साउंड इफेक्ट्स की। दोस्तों मैं आपको बताऊंगा अब आपको क्या करना है, ये जो पहला वीडियो नजर आ रहा है दोस्तों इसको ओपन करेंगे, इसमें से आपको साउंड इफेक्ट डाउनलोड करना है। दोस्तों क्या है, फनी साउंड इफेक्ट दिख रहा है दोस्तों आपको यहाँ पर। तो यहाँ पर फनी से रिलेटिव जितना भी साउंड इफेक्ट होगा सारे के सारे साउंड इफेक्ट यहाँ पर दिए होंगे दोस्तों। यहाँ पर आपको जितने भी काफी ऐसे क्रिएटर नहीं होते जो उनके चहेते होते हैं, समझ करो बीबी के वाइन के चहेते हैं, तो वो चाहते हैं केवल बीबी के वाइन के ही साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना, तो वो व्यक्ति इस कैटेगरी के भी लोगों को डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आप चाहते हैं सीधे बीबी के वाइन के ही सिर्फ और सिर्फ साउंड इफेक्ट को डाउनलोड करना, तो यहाँ लिखेंगे विवेक की वाइन साउंड इफेक्ट्स, ठीक ना। तो ऑटोमेटिक जितने भी विवेक की वाइन के साउंड इफेक्ट्स रहेंगे सारे के सारे आपको यहां पर शो होनी स्टार्ट हो जाएंगे। फिर थोड़ा ऊपर स्क्रॉल करेंगे तो यहां पर लिखा है साउंड इफेक्ट फॉर यूट्यूब वीडियोस, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहां भी आपको साउंड इफेक्ट्स मिल सकते हैं दोस्तों, मिल जाएंगे। कौन कौन से साउंड इफेक्ट मिलेंगे, जितने भी कॉमेडी साउंड इफेक्ट होते हैं आज के जनरेशन में शॉर्ट वीडियो के लिए यूज होते हैं, वो सारे के सारे साउंड इफेक्ट यहां पर आपको मिलेंगे दोस्तों। थोड़ा सा आप ऊपर स्क्रॉल करेंगे, यहां पर दोस्तों कैरी मिनाटी के भी साउंड इफेक्ट आपको मिलने वाले हैं दोस्तों, अमित बढ़ाना के भी मिल जाएंगे। बहुत सारे साउंड इफेक्ट आपको भरमार यहां पर मिलने वाले हैं दोस्तों। जैसे आप ऊपर स्क्रॉल करेंगे दोस्तों, मैं ये आइडिया आपको दे दिया किस तरीके से आपको कहां से डाउनलोड करना है, सारा का सारा प्रोसेस आपको इस वीडियो के अंदर बता दिया दोस्तों। इसी तरीके सिर्फ और सिर्फ यहां पर लिखना है कॉमेडी साउंड इफेक्ट दोस्तों, आपको बहुत सारा मिल जाएगा साउंड इफेक्ट दोस्तों। यदि आपको किसी व्यक्ति के नाम से चाहिए दोस्तों, सपोज करिए अमित बढ़ाने या ग्राउंड टू हेल चाहिए, तो यहां सीधे आप लिख देंगे ग्राउंड टू हेल कॉमेडी साउंड इफेक्ट, तो ऑटोमेटिक बहुत सारा ग्राउंड टू हेल जो अपने वीडियो के अंदर यूज करते हैं साउंड इफेक्ट, वो सारे के सारे साउंड इफेक्ट आपको यहां नजर आएंगे। तो चलिए दोस्तों मैं एक सर्च करके भी आपको दिखा देता हूं। आप देख सकते हैं ग्राउंड टू हेल साउंड इफेक्ट मैंने सर्च कर दिया, थोड़ा ऊपर स्क्रॉल करूंगा तो दोस्तों यहां पर आपको नजर आएगा ग्राउंड टू हेल बैकग्राउंड म्यूजिक साउंड इफेक्ट, दोनों यहां पर मिल जाएगा दोस्तों। थोड़ा सा ऊपर स्क्रॉल करेंगे दोस्तों, बहुत सारा आपको साउंड इफेक्ट आपको नजर आएगा दोस्तों, ठीक है, इस वीडियो के अंदर। तो दोस्तों यहां पर देख सकते हैं बैकग्राउंड म्यूजिक, दोस्तों बहुत सारी चीजें आपको इस तरीके से सर्च करेंगे तो बहुत सारी यूट्यूब के अंदर आपको मिलने वाली है दोस्तों, ठीक है ना, जहां से आप लोग साउंड इफेक्ट एकदम आराम से आप लोग अपने वीडियो के अंदर यहां से डाउनलोड करके लगा सकते हैं दोस्तों। और दूसरी बात मैं आपको बताऊंगा, इससे आपके यूट्यूब चैनल पर 1% का भी साउंड इफेक्ट है, ये जो साउंड इफेक्ट आप यूज करेंगे अपने वीडियो के अंदर दोस्तों, इससे आपके यूट्यूब चैनल पर 1% का भी कॉपीराइट का डर नहीं है दोस्तों, क्योंकि आपके YouTube चैनल पे कभी भी लाइव के अंदर इस पे कॉपीराइट क्लेम नहीं आने वाला दोस्तों। साउंड इफेक्ट 2 सेकंड 3 सेकंड का सिर्फ और सिर्फ होता है दोस्तों, और इसके ऊपर बहुत कम ही चांस ऐसा होता है जो आपके YouTube चैनल पर कॉपीराइट क्लेम आए दोस्तों, ठीक है। तो दोस्तों ये बात आप लोगों को जरूर पता चल गई होगी दोस्तों किस तरीके से हम लोग साउंड इफेक्ट को डाउनलोड कर सकते हैं, यानी बैकग्राउंड म्यूजिक को भी अगर चाहे तो इस तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं, अगर आप लोग चाहेंगे तो साउंड इफेक्ट को भी यहां से डाउनलोड कर सकते हैं दोस्तों, ठीक। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।